क्या आप भी सूखी या बलगमी खांसी, श्वास रोगों, गले की खराश, अस्थमा, निमोनिया या ब्रोंकाइटिस जैसे रोगों से परेशान हैं? यदि ऐसा है तो IMC लेकर आई है एलो कॉफ केयर सिरप। ये शुगर और शुगर फ्री दोनों रूप में ही उपलब्ध है। खांसी व ब्रोंकाइटिस जैसी समस्याओं से राहत पाएं, IMC एलो कॉफ केयर सिरप अपनाएं। गुड IMC।